अस्सलामुअलैकुम। कैसे हो दोस्तों? ये है हमारा चैनल मैजिकल टिप्स। हमारी पहली वीडियो पे आपकी सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। आज हम लाए हैं आपके लिए खुश्क खांसी को ख़त्म करने का ख़ास कहवा। इसमें हमें चाहिए काली मिर्च के 10-15 दाने, आधी चम्मच चाय की पत्ती, 2 टुकड़े मीठी काठी के, 1 अदद बड़ी इलायची, थोड़ा सा गुड़ और एक छोटा टुकड़ा अदरक का। दोस्तों, अब एक बर्तन में हम 2 कप पानी के डालेंगे और इसमें जो चीज़ें हमने आपको बताई हैं वो हम एक एक करके इसमें डालेंगे। गुड़ आप अपनी पसंद का डाल सकते हैं, आप अपनी मर्ज़ी से डाल सकते हैं। आप मीठा कम खाते हो या ज़्यादा खाते हो, अपने हिसाब से डालें। सारी चीज़ें डाल दें। अब इस कहवे को पकने दें। दोस्तों, आप देख रहे हैं इसमें उबाल आ रहे हैं। इसको अच्छी तरह से पकाएं। इस कहवे को इतना पकाएं कि जो 2 कप पानी डाला था 1 कप से भी कम रह जाए। तो दोस्तों, हो गया तैयार खुश्क खांसी को ख़त्म करने का ख़ास कहवा। ये कहवा छान के 1 कप में डालें और फिर आप यूज़ करें। ये दिन में 2 बार यूज़ करें, एक सुबह के टाइम और एक बार शाम के टाइम। कुछ ही दिनों में आपकी खांसी ख़त्म हो जाएगी। ये टिप यूज़ करने के बाद दोस्तों, आप अपनी कीमती राय ज़रूर दीजिएगा कमेंट में। हम आपका इंतज़ार करेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़ दोस्तों।